स्वागत है आपका मेडिकल जानकारी में। अगर आपके पास कोई ऐसा पेशेंट आता है जो बताता है कि हमारे कानों में घंटियां बजने जैसी आवाज़ें आ रही है, तो उसके क्या कारण हो सकते हैं, क्या उसमें आपको दवाइयां देनी चाहिए, तो इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं। तो लास्ट तक वीडियो को देखते रहिएगा। देखिए दोस्तों, इसको बेसिकली एक प्रकार से कहते हैं हम वर्टिगो, यानी वर्टिगो की वजह से ही आपको ये सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं। इसके साथ साथ ही अब ज़रूरी नहीं अगर उसको कान में घंटियाँ ही बज रही है, उसके साथ और सिम्टम्स भी हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, चक्कर आना। तो अगर आपको सिर्फ और सिर्फ उसके कानों में घंटियां बज रही तो हो सकता है वर्टिगो की वजह से, जिसको भ्रमित रोग कहा जाता है, जिसको भ्रम हो जाता है। तो उनमें आपको एक मेडिसिन आती है जो आती है वर्टिगोन टैबलेट, जिसका आप यूज़ कर सकते हो। सिप्ला फार्मा की तरफ से आने वाली एक टैबलेट होती है। 25 mg में इसमें आपको मिल जाता है। सिनार जैन मिलता है जो 25 mg में होता है। 47 रुपीज़ की आपको 10 टैबलेट्स के रूप में इस प्रकार से मिल जाती है। काफ़ी अच्छी टैबलेट है वर्टिगो की कंडीशन में। बेसिकली ये एक एंटी वर्टिगो मेडिसिन होती है। अगर उन पेशेंटों के कान में घंटियां बज रही है, उल्टी का मन हो रहा है, बहुत चक्कर घूम रहे हैं, सर घूमता रहता है, तो उनमें आप ये मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं जो आती है वर्टिगोन टैबलेट। काफ़ी इजी मेडिसिन मिल जाएगी मेडिकल्स में, इजीली आपको ये मिल जाएगा। अब इसका यूज़ जो है बेसिकली वर्टिगो की कंडीशन में किया जाता है। जैसे मैंने बताया है, अगर उनके सर में चक्कर आ रहे हैं, उल्टी का मन हो रहा है, चक्कर भी आ रहे हैं, सर घूम रहा है, कोई चीज़ों को देख रहे हैं तो ऐसा लग रहा है जैसे घूम रही है, लेटते ही बिल्कुल छत घूमना शुरू हो जा रहा है, तो अगर उनको ऐसे सिम्टम्स हो रहे हैं तो आप इस कंडीशन में इस टैबलेट्स को यूज़ कर सकते हैं, जो इसके मुख्यतः यूज़ हैं। जो इसका डोज है वो एडल्ट में 25 mg दिन में 2 से 3 बार तक दिया जा सकता है, या 4 mg तक भी 4 बार भी इसको बढ़ाया जा सकता है। कुछ साइड इफ़ेक्ट इस टैबलेट्स के हो सकते हैं, जैसे कि ड्राई माउथ होना, स्किन में रैशेस होना, जलन होना या उल्टी का मन होना, ये हो सकते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट अगर आप इसको ओवरडोज ले लेते हो। कुछ सावधानियों के साथ इस टैबलेट को लिया जा सकता है। प्रेगनेंसी के दौरान में भी इसको लिया जा सकता है, और ब्रेस्ट फीडिंग मदर भी ले सकती हैं, और बच्चों में भी लिया जाता है। लेकिन उनकी डोजेज होती है वो कैलकुलेट करके पेशेंट की कंडीशन किस तरीके से है उसके हिसाब से इस डोज को दिया जाता है। इस दवाई के साथ किसी भी प्रकार से कोई भी अल्कोहल का या स्मोकिंग हो, नशे की चीज़ों का यूज़ नहीं करना चाहिए। इससे थोड़ा आपको सुस्ती आ सकती है, तो अगर आप मशीनी काम करते हो या ड्राइविंग करते हो, गाड़ी चलाते हो, तो अवॉइड करें। थोड़ा बहुत आपको नींद आने की वजह से कुछ भी और चीज़ें हो सकती है, तो आप इस टैबलेट्स को यूज़ कर सकते हो। बेसिकली ये टैबलेट आपकी माइंड पे ही काम करती है, क्योंकि अगर आपको ये चीज़ें हो रही है, जैसे कानों में घंटी बजना, हो सकता है आपके कानों में किसी प्रकार से सर्जरी हुआ हो, या कानों में किसी प्रकार से इन्फेक्शन हो, या फिर आपके माइंड में जब होते हैं न्यूरो सिस्टम जो होता है थोड़ा वीक पड़ना शुरू हो जाता है, तो आपको ये सिम्टम्स देखने शुरू हो जाते हैं। अगर आपको इस तरीके से प्रॉब्लम हो रही है तो आप एंटी वर्टिगो टैबलेट, ये जो वर्टिगोन आती है, सेनार्जिन टैबलेट आती है, जिसको आप यूज़ कर सकते हो। काफ़ी बेस्ट मेडिसिन है। तो गाइज ये था कुछ आपका वर्टिगोन टैबलेट के बारे में डिटेल्स में जानकारी, यूजेस, साइड इफेक्ट, प्रिकॉशन, डोजेज मैंने कंप्लीट तरीके से आपको बता दिया है और समझा दिया है किस तरीके से इसको लिया जाता है। अगर आपको भी कुछ ऐसे पेशेंट मिल रहे हैं या आपको कुछ ऐसी दिक्कतें हो रही है, तो इसलिए आप वर्टिगोन मेडिसिन को यूज़ कर सकते हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें वीडियो को, ज़्यादा लोगों के साथ वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। ओके बाय, टाटा एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।